गढ़चिरौली जिले में बेमौसम बारिश के दौरान कई जगह ओले गिरे हैं। सोमवार शाम अचानक से तेज हवा के साथ शुरू हुई बारिश के दौरान ओलावृष्टि से नागरिकों को काफी परेशानी हुई। मौसम विभाग ने विदर्भ के कई जिलों में बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है। खासकर गढ़चिरौली जिले में बारिश के लिए अलर्ट जारी है। इस बीच सोमवार शाम अचानक से तेज हवा के साथ बारिश और ओलावृष्टि से नागरिकों को भारी परेशानी हुई। वैसे तो इस बारिश से गर्मी से थोड़ी राहत मिली है, लेकिन खेतों में फसल को नुकसान होने के साथ ही आंधी की वजह से कई जगह बिजली के पोल गिरने से बिजली आपूर्ति भी बाधित हुई है।